So today we will do, the one group will do the lipid isolation, how we isolate the lipid from any tissue. And in this group, after isolating the lipid, we go for the fatty acid analysis, because lipid contains fatty acids. So first we want to know why I estimate the fatty acid, or what is the significance of fatty acids. As we know, fatty acid itself is a storage molecule, and it also takes part in the metabolism. So it's a very important molecule. And besides that, the technique used for the fatty acid estimation is gas chromatography. So I will explain what are the advantages of gas chromatograph and what are the applications of gas chromatograph technique. So we know the increasing population and increasing demand of resources, there are lots of the oil and gas resources are explored continuously by the ONGC and Indian Oil Corporation. So whenever we found the new source of oil, then we need to check whether the hydrocarbon quality is as per the requirement or not. So that is done with the help of gas chromatograph. Or any new source of gas, like in Jammu Kashmir and other Himachal region, lots of the gas source discovered, but we need to check. How we check the gas, whether it is butane or any other gas, so again we need the instrument called gas chromatography. Then everyone knows about the international games, like Olympic Games and ICC cricket games. So there is a dop test called doping. So every player, before entering into the game, it is a must requirement to go through the doping test. So in doping, there are lot of the medicine that player may take that is not detectable with the help of small equipments or some gas detectors and all. So for that, again, we need the equipment called gas chromatograph. One of the example is beta blockers. So in India, there is a laboratory called NDTL, National Dop Testing Laboratory, which detects at the national level. And at the world level, there is WADA, World Anti-Doping Agency, that again use the same equipment, gas chromatograph, to check the presence of various lipid kind of beta blockers. And third application of this technique of gas chromatograph, in nowadays, due to the higher demand, the farmers use pesticides and fertilizers and lots of the chemical to produce more of the vegetables and fruits. Again, there may be the chances of pesticide contamination. So we again check the quality of pesticide and the residual of pesticide again with the help of gas chromatograph. So this is another application. And besides that, milk and butter, this product is very common. So again, its quality is checked with the help of gas chromatograph, because there is incidence reported that trans fat may come in our diet. FSSAI is the regulatory authority which check for the trans fatty acid in samples. So again, that is equipment required is gas chromatograph. So another significance of this equipment is, in markets, there are lots of the fish oil, so-called omega-3 fish oil supplements. If you analyze across all the products, in most of the product you will find vegetable oil, but they are sold as an omega-3 oil. So again, there is adulteration. So again, we need this equipment to check whether it is the fish oil or not. So this is one example. And in case of gas chromatograph, because it involves various parts and the major part is column. So different type of samples are separated with the help of different columns. Like for fatty acid, we need wax column, because we know the mobile phase and stationary phase. So stationary phase will be as per our sample, so that there must be some adsorption and interaction with the stationary phase. And in case of gas chromatograph, you heard so many words. There is simple gas chromatograph, and attached to it are different detectors. The most common detector is FID, flame ionization detector. If I want to identify the fatty acid, then detector must be FID, that is flame ionization detector. How does it work? The detector, there is continuous flame, and whenever the any component is coming to this flame, there is burning. And after burning, the ions produce,
एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्लेट्स अरेंज अराउंड दिस फ्लेम सो दे कैप्चर द आयन एंड गिव द रिस्पॉन्स ऑन आवर कंप्यूटर सीट. दैट इज वन एप्लीकेशन. एंड अनदर वन इज ECD. I will explain how we identify the adulterant. Whenever we go to the equipment, then I will explain how we identify. So this is the detection mechanism of the FID. Another is ECD. Because the pesticides, most of the pesticides are not flammable. So we can detect with the help of electronic movement. So for that we need ECD, electron capture detector. And the advanced technique of this gas chromatograph is called GCMS, because so many compounds that are merged from the column, suppose two different compounds, but they eject simultaneously from the column, so simple detectors cannot detect them. For that we need MS. So two closely related compound can be detected in MS, mass spectrophotometer. So these are the applications of gas chromatograph. So anyway, you must aware about the equipment first. What is GCMS? GCMS. Gas chromatograph, mass spectrophotometer. So our today's aim is the fatty acid estimation. So in beginning, I will say some points. If you simply take the fatty acid, like there is any oil, if this is an oil, if I want to take its fatty acid and analyze, I cannot detect. The reason is individual fatty acids have very high boiling points. That's why we cannot directly detect them, because their boiling point more than 300 degrees Celsius. So we cannot detect directly. So for that we need to derivatize them. That is called detection through derivatization. So we convert fatty acid into their corresponding methyl esters. So after conversion of methyl ester, their boiling point will reduce. So we are detecting the methyl ester in place of fatty acids. It is considered that when we are through the reaction, when we transform any fatty acid into the methyl ester, it is considered that my 100% of the fatty acid has been converted into the methyl ester. It is established fact. That's why we are detecting it through the derivatization. In most of the analytical techniques nowadays, it involves derivatization, because we cannot directly detect the compounds. So we are detecting it through the fatty acid methyl ester called FAME, F-A-M-E. You will find this word across Google, FAME. So FAME is fatty acid methyl ester. So I will explain what is FAME. As you know, TAG, triacyl glycerol, there is one glycerol and three molecules attached to it. If you see the three molecules of the fatty acid, they are attached to the glycerol. So what is actually happening in this reaction is that the three molecules that is attached to the glycerol is separated, and at the oxygen end there is addition of methyl group. That's why fatty acid, then addition of methyl, fatty acid methyl ester, because ester bond is formation. So this is the reaction. So how we proceed for the fatty acid analysis? So this is the Falcon tube, and first I will take the 1 milligram lipid into the tube. Then again question arise, lipid is sticky, then how I weigh the lipid? So if this is a tube, then how we do? Lipid is generally we kept as dissolved in solvent, because we cannot weigh with the help of spatula, because it is sticky. So there is defined quantity. Suppose 20 milligram lipid dissolved in 1 ml of solvent. If I want to take the 1 milligram, then I will take the 20th fraction of this volume. Then automatically I will take the 1 milligram. So this is the way how we take the lipid into the tube. So I will take 1 milligram of lipid. Then after this, I will add 2 ml of methylation reagent. This is the methylation reagent.
So in methylation reagent, there is methanol, and along with methanol, there is 1% H2SO4. Because this is the reagent which catalyze our reaction of transesterification. Because fatty acids needs to be methylated, so that is done with the help of this methylation reagent. So in this there is methanol, but for methanol catalytic reaction we need H2SO4 acidic medium. So there is acid transesterification reaction. So we take 2 ml of this methylation reagent. How much of methanol? 2 ml for 1 milligram lipid. How to prepare? We take 99 ml of methanol and 1 ml of concentrated H2SO4. 1% solution of methanol is called methylation. Concentrated. 99 ml methanol and 1 ml H2SO4. Sir, lipid preparation का बताइएगा, वो जरा 20 milligram क्या लिया था आपने? ये देखो, जैसे मान लो मैंने लिपिड आइसोलेट किया है कहीं से, तो हम क्या करते हैं, जैसे ये ट्यूब है, अब हमारा लिपिड क्या होता है कि इसमें मुझे डिटेक्ट करना है, तो मैं 500 मिलीग्राम मैंने टिश्यू लिया, बट टिश्यू में प्रोटीन भी है, कार्बोहाइड्रेट बहुत चीज़ें हैं, तो अंदर जो लिपिड एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं वो लिपिड आइसोलेट करेंगे, तो मैं इस ट्यूब का इनिशियल वेट ले लूँगा। अभी क्या ये ब्लैंक है, ठीक है, मैंने इसका वे ले लिया इनिशियल, मान लो ऐसे ढक्कन खोल के, अब मान लो 20 ग्राम आ गए इसका ट्यूब का वेट, मान के चलो एग्जाम्पल, उसके बाद मैंने अपना सॉल्वेंट इसमें डाल दिया, ठीक है, डालने के बाद मैंने इसको ड्राई कर लिया, अब ड्राई करने के बाद उसका वेट ले लूँगा, तो दोनों के वेट का जो डिफरेंस होगा ना वो लिपिड हो जाएगा, है ना। वो डिजॉल्व किया है, हाँ 20 मिलीग्राम ये हमने वे करके रखा हुआ है, 1 ml हेक्सेन, और इसका 120th पोर्शन है, हाँ 120th, तो वो 1 मिलीग्राम ऑटोमेटिक आ जाएगा 20th में। तो सबसे पहले क्या लिया हमने, 1 मिलीग्राम लिपिड ले लिया ट्यूब के अंदर, अभी मैं प्रोसीजर एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बाकी ये सॉल्वेंट रखे हैं तो आप लोग करके देखोगे तो सीख जाओगे। फिर इसके बाद 2 ml ऑफ मिथाइलेशन रिएजेंट, ये हमारा मिथाइलेशन रिएजेंट है, इसका मैंने आपको फंक्शन बता दिया, क्योंकि इसमें जो मिथाइल ग्रुप है मिथेनॉल CH3OH, CH3 कटेगा और वहाँ जाके लग जाएगा, H2O बाहर निकल जाएगा, H वहाँ से आके। उसके बाद 1 ml ऑफ टॉलिन, ये टॉलिन हम इसके अंदर डाल देंगे, टॉलिन भी हमारे पास है, टॉलिन बेसिकली न्यूट्रल लिपिड्स के लिए डलता है। उसके बाद अब हम जब फैटी एसिड कोई भी एनालिटिकल एस्टिमेशन होता है तो देर आर टू काइंड्स ऑफ स्टैंडर्ड्स, एक्सटर्नल स्टैंडर्ड एंड इंटरनल स्टैंडर्ड। सपोज हम BSA कर रहे हैं लैब में, BSA के थ्रू या फिर कोई भी ब्रेडफोर्ड लॉरीज, तो हम क्या एक्सटर्नल इंडिकेटर वो लेते हैं स्टैंडर्ड, उससे क्या है जस्ट एक कर्व प्लॉट होता है और फॉर द क्वांटिफिकेशन ऑफ माई पर्टिकुलर कंपोनेंट। बट जब हम एनालिटिकल ग्रेड पर जाते हैं वी टेक द इंटरनल स्टैंडर्ड, इंटरनल विल चेक द कि इंटरनली मेरा एस्टिमेशन सही चल रहा है या नहीं चल रहा। तो इंटरनली हम क्या करते हैं C17O, दैट इज ऑड चैन फैटी एसिड। अब क्वेश्चन ये आ सकता है कि C17O क्या पता सैंपल में ऑलरेडी हो तो तुम्हारा इंटरफेयर कर जाएगा, बट एनिमल्स के केस में ऑड चैन फैटी एसिड नहीं होता, इट इज़ इन सम प्लांट्स एंड सम बैक्टीरिया, तो इसीलिए हम ऑड चैन को इंटरनल स्टैंडर्ड मानते हैं। और इसका हम 1 मिलीग्राम पर ml का ये हमारा बना रहता है, तो इसका मैं 1 ml डालूंगा, इसका मतलब क्या है वी आर एडिंग द 1 मिलीग्राम ऑफ दिस इंटरनल स्टैंडर्ड, क्योंकि मैंने शुरू में ही चेक कर लिया कि मैं 1 मिलीग्राम इंटरनल स्टैंडर्ड इस ट्यूब में डाल के चल रहा हूँ, और एट द एंड ऑफ द एनालिसिस मेरा 1 मिलीग्राम आना चाहिए, अगर नहीं आया तो उतना वेरिएशन है। तो ये काम करता है आपका इंटरनल स्टैंडर्ड, ये आपको बताएगा कि जब हम एंड रिजल्ट को एनालिसिस करेंगे कि 1 मिलीग्राम से कितना कम हुआ है और वेरिएशन आता है, क्योंकि ये एनालिटिकल मेथड है, बहुत सारे स्टेप्स हैं, वेरिएशन आ जाता है, उस वेरिएशन को ट्रेस करने के लिए कि मेरा कितना लॉस हो गया वो ये बताता है, उसी के रिस्पॉन्स में हम अपने रिजल्ट को मल्टीप्लाई करते हैं। क्योंकि अगर आपका लिपिड हम 1 मिलीग्राम लेके चले हैं और ये इंटरनल स्टैंडर्ड है, इसका एरिया फिक्स है कि 1 मिलीग्राम पर कितना ऑक्यूपाई करता है, और जब हम इसका फाइनल रिजल्ट एनालिसिस करेंगे और इसके एरिया में वेरिएशन आ गया, इसका मतलब कुछ लॉस हुआ है, तो उस लॉस को हम उसके हिसाब से इक्वलाइज करते हैं, न्यूट्रलाइज करते हैं। तो सबसे पहले लिपिड लिया था 2 ml मिथाइलेशन रिएजेंट, 1 ml टॉलिन, और हमने डाला था इसमें इंटरनल स्टैंडर्ड 1 ml, मतलब 1 मिलीग्राम। उसके बाद इसको हम क्या करेंगे, वोर्टेक्स कर देंगे सही से, और इसके अंदर हम हल्की सी नाइट्रोजन गैस डालेंगे, क्योंकि जितने भी आपके लिपिड्स हैं
दे आर वेरी सेंसिटिव टू ऑक्सीडेशन, लिपिड पर ऑक्सीडेशन हम सबने पढ़ा। और बहुत ही मतलब अगर आपका रेंसिडिटी, आपने वर्ड सुना होगा, कोई भी ऑयल अगर आप रख दो तो वो रेंसिडिटी हो जाती है, उसमें ऑक्सीडेशन हो जाता है, बहुत सेंसिटिव होता है। तो हम क्या करेंगे, वी विल फ्लश दिस ट्यूब विद द नाइट्रोजन। उसके बाद इसको हम बेसिकली ग्लास ट्यूब में करते हैं, मैं एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ, हम ग्लास ट्यूब में, लिपिड वाला कोई भी आप देखो, कोई भी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, ऑलवेज प्रोवाइडेड इन द ग्लास, हमेशा ग्लास में आएगा और लाइट सेंसिटिव तो होता ही है। और मैंने एक बार गलती से हेक्सेन को प्लास्टिक में डाल दिया था, पूरा प्लास्टिक वो हो गया था बाय मिस्टेक। तो कभी भी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट हमेशा ग्लास में ही होता है, ये मैं एग्जांपल के लिए समझा रहा हूँ। तो वोर्टेक्स करने के बाद हल्का सा नाइट्रोजन हम डालेंगे, सो दैट जो मेरा लिपिड है वो ऑक्सीडाइज ना हो जाए, इसलिए मैं हल्का सा नाइट्रोजन इसमें डाल दूंगा। नाइट्रोजन की जगह पे हम हीलियम भी ले सकते हैं, कोई और भी इनर्ट गैस ले सकते हैं, बट हमारे लैब में नाइट्रोजन इज ईजिली अवेलेबल, उसी को यूज करते हैं, मोस्ट कॉमन है। इसके बाद हम रखेंगे इसमें वाटर बाथ में, ये वाटर बाथ है 50 डिग्री सेल्सियस पे 18 आवर के लिए। अब वाटर बाथ में क्यों रख रहे हैं, जो मैंने मिथाइलेशन रिएजेंट डाला है इसमें मिथाइल है और अल्कोहल लगा हुआ है CH3OH, इसका CH3 कटेगा और वो जो फैटी एसिड वहाँ अटैच है उसमें जाके CH3 ऐसे अटैच हो जाएगा, है ना, तभी तो उसका ट्रांस एस्टरीफिकेशन रिएक्शन मेरी वाटर बाथ में होगी। जो 18 घंटे के लिए मैंने रखा है उसके अंदर मेरी पूरी रिएक्शन हो जाएगी, ट्रांस एस्टरीफिकेशन रिएक्शन। फिर हम मॉर्निंग में आके, यूजुअली हम नाइट के टाइम लगा देते हैं इवनिंग टाइम में, और सुबह 9 बजे आके उसको बंद करते हैं और फिर हम निकाल लेते हैं। तो ये जो ट्यूब है बेसिकली, ये मेरे पास वही है, ये मैंने वाटर बाथ में रख के निकाली हुई है इसको, ताकि काम जल्दी हो जाए, फटाफट से सारे एक्सप्लेन हो जाए। ये 50 डिग्री सेल्सियस पे, और अगर आप 50 डिग्री पे नहीं रखोगे ना तो वो रिएक्शन होगी नहीं, क्योंकि उसमें एसिड एज एन कैटालिस्ट है और वो मिथाइल ग्रुप को लगातार ऐड कर रहा है उसमें, और ये हमारा कंसिडरेशन है कि वो 100% ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, तभी ये मेथड एस्टेब्लिश हुआ है। अगर मान लो 50% ही होगा तो हमारे रिजल्ट में वेरिएशन आ जाएगा, लेकिन जब साइंटिस्ट ने इसको एस्टेब्लिश किया तो ये क्रॉस चेक किया कि मेरा 100% कन्वर्जन हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये निकालने के बाद, जैसे ये मैंने निकाल लिया, ठीक है, अब इसके अंदर मैं डालूंगा 2 ml ऑफ पोटेशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। अब फिर से क्वेश्चन आता है कि ये क्यों डाल रहे हो भाई, तो एट द बिगिनिंग हमने क्या किया है, मिथाइलेशन रिएजेंट डाला, इसमें एसिड है, अब इसको मुझे न्यूट्रलाइज भी करना पड़ेगा, तो न्यूट्रलाइज करने के लिए मुझे डालना पड़ेगा ये पोटेशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ये हमारे पास सॉल्यूशन बना हुआ है। और उसके साथ ही हमें 5 ml ऑफ आइसोहेक्सेन और डाईथाइल ईथर का मिक्सचर डालते हैं, और एंटीऑक्सीडेंट हमारे पास एक और है BHT, ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सीटोलिन BHT, ये भी बहुत बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट काम करता है। तो देखो मैं बताता हूँ, 2 ml ऑफ 2% पोटेशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट डाल दिया, उसके बाद 5 ml ऑफ आइसोहेक्सेन और डाईथाइल ईथर प्लस BHT, इसका मिक्सचर टोटल 5 ml डालेंगे, ये मिक्सचर रहेगा आइसोहेक्सेन का, डाईथाइल ईथर का और BHT का, इनका मिक्सचर ये किस रेशो में होगा, इसका रेशो ये जो मैनुअल है इसमें आपका लिखा हुआ है 1:1 में ही होता है ये, है है ना 1:1 लिखा, BHT 0.01% लिखा, वो कंपोजिशन सारा लिखा हुआ है इसमें, ठीक है, हाँ ये लिखा हुआ है कैसे बनाना है। अब इसके बाद हम इसको सही से मिक्स कर लेंगे और फिर सेंट्रीफ्यूज करेंगे, जैसे ही आप सेंट्रीफ्यूज करोगे उसमें 2 लेयर बन जाएगी, आपको क्लियर दिखेगी लेयर। तो हमें क्या करना है कि जैसे मान लो ये ट्यूब है, इसमें मैंने सेंट्रीफ्यूज किया, मेरे पास अपर लेयर आ गई, तो जो मेरा फेम है ना, मैं क्या कर रहा हूँ इस स्टेप पे, जो मेरा फेम है मैं फेम को आइसोलेट कर रहा हूँ, फेम मेरा बन चुका है 18 घंटे में, अब मुझे फेम को बेसिकली उसको आइसोलेट करना। तो मैंने आइसोहेक्सेन डाईथाइल ईथर का मिक्सचर डाला विद BHT, तो उससे मेरा वो अपर लेयर में आ गया, तो मैं बेसिकली इस फेम को आइसोलेट करके एक और ट्यूब लूँगा फ्रेश। मैंने एक बार इससे एक्सट्रैक्ट कर लिया फेम को, ठीक है, अब मेरा फेम इसमें आ चुका है, फिर मैं दोबारा से एक्सट्रैक्शन करूँगा इसमें, क्योंकि एक बार में पूरा एक्सट्रैक्शन नहीं होता है, फिर मैं दोबारा वही डालूंगा आइसोहेक्सेन डाईथाइल ईथर, लेकिन ये हाँ अपर लेयर को लेंगे, हाँ अपर लेयर को लेंगे, वो दिखेंगे क्लियर ट्रांसपेरेंट लेयर, उसमें फेम है बेसिकली, अपर लेयर को मैं फ्रेश ट्यूब में रख लूँगा, मतलब मैंने एक बार इससे फेम को एक्सट्रैक्ट कर लिया, ये आ गया फेम। अब इसके अंदर फिर से मैं डाईथाइल ईथर और हेक्सेन का मिक्सचर डालूंगा, बट BHT यहाँ पे नहीं होगा, क्योंकि BHT ऑलरेडी हम एक बार ले चुके हैं। फिर से मैं वही वर्टेक्स करके सही से मिक्स करके सेंट्रीफ्यूज करके फिर इसमें अपर लेयर बन जाएगी,
फिर से मैं यहाँ ट्रांसफ़र कर लूँगा, दो बार एक्सट्रैक्शन करेंगे हम, तो दो बार में क्या है मेरा फेम पूरा आ जाएगा इस ट्यूब के अंदर। तो मैंने दो बार एक्सट्रैक्ट करके मैंने इसके अंदर फेम एक्सट्रैक्ट कर लिया पूरा। अब ये जो पेरेंट ट्यूब थी ये वेस्ट हो जाएगी हमारी, इसमें मेरा फेम आ चुका है। इसके बाद सेंट्रीफ्यूज कर दिया, फिर हम क्या करेंगे, जैसे मान लो इसमें 6 to 7 ml आपका आएगा फेम। अब हम उस फेम को क्या करेंगे, वो हमारे पास नाइट्रोजन इवेपोरेटर है, कल हो सकता है अमीनो एसिड में आपको बताया हो कैसे काम करते हैं ना, क्योंकि हमें जो ये सॉल्वेंट है इस सॉल्वेंट को ड्राई करना है। अब ड्राई करने का एक तरीका तो ये है कि सिंपली कीप ऑन द रूम टेम्परेचर, आपका उड़ जाएगा वो, लेकिन उसमें क्या ऑक्सीडेशन खतरा रहेगा फिर से, तो इसीलिए हम उसको ड्राई भी करेंगे कि इसमें इन द प्रेजेंस ऑफ नाइट्रोजन। तो जो हमारा फेम आइसोलेट हुआ है इसको मैं क्या करूँगा, इसको मैं ड्राई करूँगा। तो मैं ग्लास ट्यूब में डाल के, एक फ्रेश ग्लास ट्यूब लूँगा उसमें डाल के, उसमें चैम्बर्स बने हुए हैं अलग अलग, चैम्बर में डाल के नाइट्रोजन का फ्लो मैं ऑन कर दूँगा, तो हमारा जो सॉल्वेंट है वो बेसिकली इवेपोरेट हो जाएगा और नीचे आपका बिल्कुल से वो फेम दिखेगा ट्यूब के नीचे, है ना, ये लिख दिया स्टेप। उसके बाद इसको हम 100 माइक्रोलीटर हेक्सेन में डिजोल्व करेंगे, जो हमारे पास आया ना नीचे 100 माइक्रोलीटर हेक्सेन में। हाँ, ड्राई कंडीशन में आएगा, येलोविश स्पॉट दिखेगा। क्रूसिबल नहीं, क्रूसिबल में करने में क्या है ना कि जो सॉल्वेंट वगैरह डालते हैं ना तो उसको पोर करने में दिक्कत आती है, इसलिए हम ग्लास ट्यूब में ही करते हैं। क्रूसिबल का क्या है कि माउथ का वाइड होता है तो उसमें सॉल्वेंट पोर करने में दिक्कत आती है, सॉल्वेंट हमारा लॉस हो सकता है। लेकिन जो लिपिड करेंगे ना वो क्रूसिबल में कर, क्रूसिबल क्या मतलब पेटी डिश में करेंगे, लिपिड वाला जो लिपिड करेंगे। देखो हाँ, उसमें 100 माइक्रोलीटर हेक्सेन में डिजोल्व करेंगे, माइक्रोलीटर है ना, आइसोहेक्सेन। देखो हेक्सेन और आइसोहेक्सेन क्या है, ये केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा आइसो एंड नियो आइसोमर इस तरीके से, तो अब जो प्रोटोकॉल में लिखा है तो हम वही यूज कर लेते हैं, वो थोड़े से स्लाइट मॉडिफिकेशन ऑन द बेसिस ऑफ वो जो होते हैं ना अरेंजमेंट के बेसिस पे ही होता है। अगर एच और एच ऐसे हैं तो आइसो हो जाएगा, ऐसे हैं तो नियो हो जाएगा, वो अलग अलग कन्फर्मेशन से, उस थोड़ा सा केमिस्ट्री है उसके अंदर कि क्या है एग्जैक्ट, ठीक है। अब हमने जो हमारा ड्राई हुआ था 100 माइक्रोलीटर हेक्सेन में डिजोल्व कर लिया उसको, उसके बाद अब ये देखो किसी भी सैंपल का अगर मैं लिपिड निकाल रहा हूँ तो लिपिड में बहुत सारी क्लासेस होती हैं लिपिड की, उसमें आपके टैग हो सकते हैं, ट्राइएसाइन ग्लिसरॉल डैग हो सकता है, वैक्सेस आ सकते हैं, वैक्स के अलावा और भी उसमें कोलेस्ट्रॉल आ सकता है। तो हम क्या करते हैं कि हमारे पास TLC प्योरीफिकेशन है ये वाला। अब अगर कोई बच्चा आके अड़ जाए कि मैं खाली टैग में ही फैटी एसिड देखूंगा तो इस TLC पे वो बैंड सेपरेट हो जाते हैं, ये TLC है थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, टैग अलग हो जाएगा डैग अलग हो जाएगा। लेकिन हमारे केस में क्या है, हमें टोटल करना है, जो हमारा प्रोटोकॉल है वो हमारा प्रोटोकॉल ये अलाउ करता है कि टोटल करना है। आप सबने सुना होगा कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में DMH11 मस्टर्ड की वैरायटी डेवलप हुई है ना, वो बहुत न्यूज़ में है, प्रोफेसर दीपक पेंटल सर ने किया था उसको और बहुत ही डिमांड चल रही है उसकी, बहुत बढ़िया वो है। और फिर वही मस्टर्ड में क्या होता है, ऑयल्स होते हैं। तो और भी मैंने लैब्स देखी है जो ये स्पेसिफाई करते हैं कि हमें तो टैग में ही देखना, हमें किसी और फ्रैक्शन, कोलेस्ट्रॉल हटाओ, ये हटाओ, सब हटाओ, तो वो क्या करेंगे TLC पे स्टैंडर्ड रन करते हैं, टैग का, डैग का, कोलेस्ट्रॉल का, वैक्स का, सारे अलग अलग बैंड आते हैं, जो टैग से अगर मैच करेगा तो उसको हम आइसोलेट करेंगे, बाकी को हम हटा देंगे। लेकिन हमारे केस में टोटल है क्योंकि हम वी आर इंटरेस्टेड इन आइसोलेटिंग द टोटल, जो टोटल में आ जाए उसको हम कर लेंगे। तो हमारे में एक ही बैंड आता है यूजुअली, कभी कभी दो आ जाते हैं बट मोस्ट ऑफ द टाइम सिंगल बैंड आता है, उसी को हम स्क्रैच करके। अब ये TLC में जब वो कैपिलरी एक्शन से ऊपर चढ़ता है तो जो उसकी क्या होती है, प्योरीफिकेशन होती जाती है, मतलब दिस इज द नेक्स्ट लेवल प्योरीफिकेशन ऑफ फेम। एक तो आपने आइसोलेट किया, अब उस फेम को प्योरीफाई कर रहे हो TLC से, तो TLC पे जब वो चढ़ेगा सॉल्वेंट के साथ तो उसमें प्योरीफिकेशन होते चले जाएगी, जो भी इम्प्योरिटीज है वो आपका नीचे हो जाएगा और फेम को फिर फाइनली हम 1% सॉल्यूशन ऑफ आयोडीन इन क्लोरोफॉर्म, इससे अगर हम स्प्रे करेंगे तो उसमें बैंड हमें विजुअलाइज हो जाएंगे, ठीक है, 1% आयोडीन इन क्लोरोफॉर्म, उससे हम स्प्रे मारते हैं तो हमारे जो TLC पे बैंड है वो विजिबल हो जाते हैं। अब हम उसको ड्राई करेंगे, ड्राई करने के बाद जहाँ पे बैंड है हमारा उस बैंड को हम किसी भी, जैसे निडल हो गया उससे करके स्पैचुला से स्क्रैच करके ना हम एक ट्यूब में डाल लेंगे, ठीक है, स्क्रैच करके,
भी ये वाला स्टेप इसलिए कि हमारा प्यूरीफाई हो जाए, और अगर किसी को एक स्पेसिफिक फ्रैक्शन चाहिए तो फ्रैक्शन मिल जाए, बट हमारे केस में टोटल है, फिर भी हम ये स्टेप कर लेते हैं फॉर द प्यूरिफिकेशन। तो इसके बाद इसको हम हाँ जहाँ पे बैंड होगा ना उस बैंड को स्क्रैच करके ना, क्योंकि जब स्क्रैच करोगे तो उसमें फेम और सिलिका दोनों आ जाएगा। मुझे सिलिका को हटाना है, मुझे चाहिए सिर्फ फेम, तो फिर मैं एक और सॉल्वेंट यूज़ करूँगा। सॉल्वेंट आपका हो जाएगा हेक्सेन, डाइथाइल ईथर और एसिटिक एसिड। रुको, नहीं नहीं, इसमें सॉल्वेंट दूसरा आएगा, ये TLC वाला सॉल्वेंट है। हाँ, इसमें जो आएगा ना वो सिलिका वाला, इसमें आएगा आइसोहेक्सेन BHT, इसके अंदर आ जाएगा, नहीं आइसोहेक्सेन डाइथाइल ईथर और BHT वाले में, हाँ इसमें आ जाएगा। 10 ml डालेंगे इसका, ठीक है, 10 ml डालेंगे और उसको अच्छे से हम डिजोल्व करेंगे और फिर हम कर देंगे सेंट्रीफ्यूज। तो उससे क्या होगा, जो सिलिका है आपका वो नीचे सेटल हो जाएगा और फेम डिजोल्व्ड इन द ऑर्गेनिक सॉल्वेंट ये हमारा अपर लेयर में आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, उस अपर लेयर को ले लेंगे, अपर लेयर को लेने के बाद फिर से हम नाइट्रोजन इवेपोरेटर में एक बार ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद अब हम जो फाइनली उसको डिजोल्व करेंगे हेक्सेन प्लस BHT 1 ml में, ठीक है। अब जो वो जो सॉल्यूशन होगा उसको आप एक बार सिरिंज फिल्टर से फिल्टर कर दो और दैट इज रेडी फॉर द एनालिसिस इन गैस क्रोमेटोग्राफ, ठीक है। ये है, मैं एक बार और छोटा सा एक्सप्लेन कर दूंगा बाकी। हाँ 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 तो क्या हम उसके साथ स्टैंडर्ड्स भी चलाते हैं? नहीं, हम इसलिए नहीं चलाते क्योंकि हमें टोटल लेना होता है जितने, हाँ तो वो स्टैंडर्ड चलता है। हाँ, जैसे ग्रीस मिश्रा सर हैं बॉटनी में, वो प्लांट के ऊपर करते हैं, उनके पास GCMS है, तो वो क्या करते हैं, वो टैग में ही करते हैं। और कोई स्टूडेंट है वो कहता नहीं मैं डैग में ही करूँगा डाइएसाइल, तो उस फ्रैक्शन को वो TLC से प्योरीफाई करता है कि कहाँ आ रहा है। तो वो डिपेंडिंग अपॉन द रिसर्च, कि आपकी रिसर्च किस टाइप की है, कि आपका जो लिपिड है वो कौन से फ्रैक्शन में आ रहा है, तो वो होता है। लेकिन हाँ, स्टैंडर्ड चाहिए, लेकिन वो तब चाहिए जब आपको स्पेसिफिक फ्रैक्शन चाहिए, है ना, तब चाहिए। तो एक बार मैं फिर से ब्रीफ कर देता हूँ, बाकी अभी सारे लोग अगर करना है तो करके, जैसे लिपिड होगा ना, अभी जैसे हमारा सेंट्रीफ्यूज फ्री हो जाएगा उससे पहले वाले स्टेप्स हम कर लेते हैं ताकि हैंड्स ऑन ट्रेनिंग भी ये हो जाए। मैंने आपको सिग्निफिकेंस बताई दी है गैस क्रोमेटोग्राफी की क्या है। एक बार ऐसा करता हूँ, मैं वहाँ चल लेता हूँ ऊपर गैस क्रोमेटोग्राफ का ओवरव्यू देने, जब तक हमारा सेंट्रीफ्यूज फ्री हो जाएगा फिर हम वो वाले स्टेप कर लेंगे, ये सही रहेगा। क्योंकि हाँ, CIF में है ना, गैस क्रोमेटोग्राफ को ऑन करके उसमें अलग अलग गैसेस होती हैं, अलग अलग उसमें कॉलम्स और डिटेक्टर वगैरह, वहाँ मैं एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा। उसके बाद आके आप लोग जैसे जैसे मैंने स्टेप्स बताए एक बार कर लोगे, है ना। तो उससे क्या है, अगर आपको इन फ्यूचर फैटी एसिड करना हो कभी भी तो कर सकते हैं। और फैटी एसिड की बहुत ज़्यादा डिमांड आजकल इसलिए क्योंकि ट्रांस फैट बहुत ज़्यादा आजकल, जैसे मान लो कोई भी इंडस्ट्री है अगर वो ऑयल्स और फैट मैन्युफैक्चर कर रही है तो इट इज एक्सपेक्टेड कि उसके जो इंडस्ट्रियल प्रोसेस है उसमें कहीं ना कहीं ट्रांस फैट बन जाएगा, क्योंकि हीटिंग इन्वॉल्व होगी तो हाइड्रोजन का डिस्प्लेसमेंट होगा, उससे ट्रांस फैट बन सकता है। तो ट्रांस फैट को डिटेक्ट करने के लिए जिसी चाहिए, तो ट्रांस फैट के ऊपर बहुत ज़्यादा आजकल चल रही है रिसर्च उसके ऊपर। सो इन लैब वी आइसोलेटेड एंड प्यूरिफाइड आवर फेम एंड डिजोल्व दैट फेम इन 1 ml हेक्सेन प्लस BHT एंड देन वी कीप द सैंपल इन दिस सील्ड वायल। नाउ वी गो फॉर द एनालिसिस ऑफ दिस फैटी एसिड मिथाइल एस्टर। सो वी प्रिपेयर्ड दिस। सो फर्स्ट दिस इक्विपमेंट इज गैस क्रोमेटोग्राफ एंड द कंपनी ऑफ दिस गैस क्रोमेटोग्राफ इज परकिन एल्मर। दिस इज ए USA बेस्ड कंपनी ऑफ गैस क्रोमेटोग्राफ एंड देर आर अदर कंपनीज एज वेल, एजिलेंट इज देयर, सिमाद्जू इज देयर, द थ्री बिग कंपनीज ऑफ द गैस क्रोमेटोग्राफ, वन इज परकिन एल्मर, अनदर इज सिमाद्जू एंड हाँ दिल्ली में सिमाद्जू जापान कंपनी, सिमाद्जू जापान, सिमाद्जू और एक एजिलेंट, थ्री मेजर कंपनीज है जो कि एनालिटिकल इंस्ट्रूमेंट आपकी बनाती है। इसका जो मॉडल है वो है क्लेरस 580, इसका जो मॉडल है। अब गैस क्रोमेटोग्राफ में अगर आप 6 ईयर बैक चले जाओ तो वहाँ पे क्या होते थे, मैनुअल इंजेक्टर होते थे। हमें क्या करना पड़ता था, सैंपल को इसको हम ऐसे इंजेक्ट करते थे और आपने जो वो देखी होगी सिरिंज 2 ml 1 ml और 5 ml 10 ml, लेकिन मैंने सिरिंज देखी है 0.5 माइक्रोलीटर की सिरिंज,
वो मैं निकाल नहीं पाया, नीचे रखी हुई थी 0.5, एक देखता हूँ इसमें शायद तक हो जाए, चलो कोई नीचे मैं दिखा दूंगा 0.5। उसकी जो उसके लिए क्या होती है स्पेशल वायर होती है, उसको वायर डाल के रखते हैं, कहीं डस्ट भी अटक गया तो नीडल खराब, बहुत कॉस्टली नीडल 8,000 या 10,000 की आती है वो। 1 माइक्रोलीटर का भी इंजेक्शन होता है हमारे पास, बहुत सोफिस्टिकेटेड। और उसको क्या करते हैं कि इसमें जो इंजेक्शन वॉल्यूम होता है ना वो 1 माइक्रोलीटर ही होता है इंजेक्शन वॉल्यूम। तो जैसे मैं 1 ml लाया तो हूँ, बट 1 ml में से इसके अंदर जो जाएगा वो 1 माइक्रोलीटर ही जाएगा। तो पहले क्या होता था कि मैनुअल इंजेक्टर होते थे, मतलब हम निडल से इसको ऐसे सिरिंज में लेते थे और मैनुअली इसमें इंजेक्ट कमांड देके इसमें हम इंजेक्ट करते थे। बट नावे डेज उसमें क्या था कि एरर बहुत आता था, मान लो किसी का हाथ तेज है ज़्यादा है, उससे क्या वेरिएशन आता था। तो इसीलिए मैंने कहा कि हम इंटरनल स्टैंडर्ड लेके चलते हैं, मेरा इंटरनल स्टैंडर्ड फिक्स है इसमें 1 मिलीग्राम। अगर मैंने 1 माइक्रोलीटर लिया कि क्या गारंटी है 1 माइक्रोलीटर आएगा, तो इंटरनल स्टैंडर्ड में जितना वेरिएशन आएगा उतना हम उसके रिस्पेक्ट में उसको हम रेक्टिफाई कर देंगे। तो अब आ गए, ये है हमारा ऑटो सैंपलर। ऑटो मतलब क्या है, मैं इसमें सैंपल रख दूंगा, मैं इसको कमांड दे दूंगा मशीन को कि टेक 1 माइक्रोलीटर एंड इंजेक्ट इनसाइड दिस इंजेक्टर। ऑटोमेटिक इसमें निडल लगी हुई है, मशीन है वो अपने आप इसके अंदर से लेके इसमें इंजेक्ट कर देगी। अब ऑटो सैंपलर आने से क्या बेनिफिट हुआ है, इसमें एक पर्टिकुलर प्रोसेस होता है पंपिंग। पंपिंग से क्या होता है कि जब आप कोई भी सॉल्यूशन लेते हो, जैसे डॉक्टर को भी अगर आप देखोगे जो बहुत एक्सपीरियंस्ड होते हैं, वैसे तो सभी करते हैं, वो पहले मेडिसिन को 2-3 बार ऊपर नीचे करते हैं, उससे क्या है कोई बबल ना रह जाए। तो इसलिए यहाँ पे पंपिंग होती है 6 बार। तो 6 बार से क्या है, वो लगातार पंपिंग से उसमें कोई बबल नहीं रहता है, और बबल जाएगा तो आपका रिजल्ट में इंटरफेयर करेगा। तो इसलिए पंपिंग होगी तभी इसमें इंजेक्ट होगी। तो अब आप क्या करो, गैस क्रोमेटोग्राफ के पार्ट्स के नाम लिख लो। इसमें आपका एक तो हो गया ऑटो सैंपलर, ये वाला पार्ट फॉर इंजेक्टिंग द सैंपल इनटू द इंजेक्टर, ठीक है, ऑटो सैंपलर हो गया। ऑटो सैंपलर के बाद ये जो पोर्ट है ये आपका है इंजेक्टर, इंजेक्टर जहाँ पे कि आपका सैंपल इंजेक्ट होगा। अब ये इंजेक्टर आपका लगा हुआ है, इंजेक्टर यूनिट इतनी बड़ी होती है, देखने में बहुत छोटा है। क्या होता है कि इसके नीचे ग्लास वूल फिल्टर होते हैं, आपने देखा होगा बहुत टाइप के फिल्टर रेजिन्स होते हैं वाटर के लिए, फिल्टर के लिए अलग अलग टाइप के। तो यहाँ पे ग्लास वूल फिल्टर होता है, वो स्पेसिफिक मटेरियल का बना होता है, वो पेटेंटेड मटेरियल है, वो कंपनी बताती नहीं क्या है, बस हमें खरीदना होता है कि वो उसके नीचे लगाना होता है, ताकि जब हमारा सैंपल कॉलम के अंदर जाए तो वो ग्लास वूल फिल्टर से प्योरीफाई होकर तब जाए, ताकि हमारे कॉलम को डैमेज ना कर दे। तो इसके नीचे ग्लास वूल फिल्टर है, उससे फिल्टर होकर तब वो कॉलम के अंदर जाता है। उसके बाद बीच में हमारा है कॉलम, ये जो है बेसिकली कॉलम है। कॉलम क्या है, कॉलम इज ए लॉन्ग पाइप 30 मीटर 60 मीटर और 100 मीटर। तो इसमें हमारा लगा हुआ है 60 मीटर का, और हमने कॉलम जो लगा रखा है वो वैक्स कॉलम, क्योंकि हमारा काम किस पे है, लिपिड ऑयल्स पे है, और ऑयल्स के लिए स्टेशनरी फेस क्या होता है, वैक्स वाला। तो उसमें जो कॉलम के अंदर जो कोटिंग है, द कोटिंग इज ऑफ वैक्स, अगेन वो कंप्लीट कंपोजिशन रिवील नहीं करते, फिर पेटेंटेड आइटम है, कोई दूसरी कंपनी बना लेगी। और कॉलम के लिए बहुत ही मतलब कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट है बिजनेस में, क्योंकि एक एजिलेंट वाले भी बेचते हैं, प्रो मैक्स वाले भी बेचते हैं, बहुत सारे हैं, और किसकी क्वालिटी सबसे ज़्यादा अच्छी होती है वो तो हमें करने के बाद ही पता लगता है ना, किस पे हमारा रिजल्ट बढ़िया आ रहा है, तो सैंपल के हिसाब से वेरिएशन कर सकता है। तो एक आपका इंजेक्टर हो गया, एक आपका कॉलम हो गया, और कॉलम ये जो आपका ये हेयर दिख रहा है ना, इतना थिन होता है, तो वो जो ग्लास वूल फिल्टर है वो इसीलिए कोई डस्ट पार्टिकल ना चला जाए उसमें, अगर गया तो आपका कॉलम ब्लॉक। कंपनी के पास कुछ सोफिस्टिकेटेड डिवाइस होते हैं जिससे वो डिटेक्ट कर लेते हैं कि कहाँ पे वो डस्ट अटका, अगर अटका होता तो वहाँ से कट करके उसको जॉइंट कर देते हैं फिर से, तो एक रेमेडी होती है, नहीं तो आपको नया कॉलम परचेज करना पड़ता है। कॉलम की कॉस्ट मोर देन 60,000, उससे ऊपर ही है, नीचे कुछ भी नहीं, 60,000 से अबव। उसके बाद यहाँ पे है डिटेक्टर। अब इसमें डिटेक्टर जो है बेसिकली, डिटेक्टर में क्या है, इस तरीके से यहाँ पे लगा हुआ है, और उसके अंदर फ्लेम जल रही है लगातार, और बहुत माइन्यूट फ्लेम होती है, वो जल्दी दिखेगी नहीं, बट जब कंपोनेंट आता है तो एकदम से दिखती है वो। और ये फ्लेम जो जल रही है वो क्यों जल रही है, हमारे पास यहाँ पे 3 सिलेंडर हैं। एक आपका है नाइट्रोजन गैस, नाइट्रोजन गैस क्या कर रहा है कि अगेन जब वो कॉलम है, क्रोमेटोग्राफी है, तो एक वो तो स्टेशनरी फेस हो गया, कुछ मोबाइल फेस भी चाहिए जो उसको धक्का दे, तो मोबाइल फेस क्या है, नाइट्रोजन गैस। नाइट्रोजन गैस इसके अंदर जाती है, और इंजेक्टर के बगल में उसकी पाइप लगी होती है, पाइप से उसको क्या करता है, पुश करता है कॉलम के अंदर, लगातार उसको पुश करता रहेगा, और वो फाइनली जब यहाँ पहुँचेगा डिटेक्टर पे, तो वहाँ फ्लेम जल रही है। फ्लेम क्यों जल रही है, हाइड्रोजन गैस इज फ्लेमेबल,
है ना, और हाइड्रोजन ऐसे तो जलेगी नहीं, देर इज रिक्वायरमेंट ऑफ ऑक्सीजन तभी जलेगी, लेकिन गैस क्रोमेटोग्राफ में ऑक्सीजन नहीं होती, इसमें होती जीरो एयर। अब ये क्वेश्चन फिर से कि जीरो एयर क्यों है, एयर भी तो ले सकते हैं, क्योंकि अगर आप देखो चाहे लिपिड हो चाहे पेट्रोल हो चाहे डीजल हो कोई भी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट हो, है तो हाइड्रोकार्बन, और हमारे एयर में बहुत सारे हाइड्रोकार्बन इम्प्योरिटीज होती है, तो वो क्या करते हैं उस हाइड्रोकार्बन फिल्टर को लगा के जो एयर आती है, दैट इज एयर माइनस हाइड्रोकार्बन इम्प्योरिटीज इज कॉल्ड जीरो एयर, हाइड्रोकार्बन इम्प्योरिटीज। क्योंकि अगर हम डायरेक्ट एयर ले देंगे तो ये ऐसा रिवील किया गया कि 5% जो है रिजल्ट कॉन्टामिनेशन से आ जाता है, क्योंकि इसमें तो बर्निंग होनी है, और जो एयर में हाइड्रोकार्बन है, किसी की गैस लीक हो रही है कहीं कुछ हो रहा है, वो हाइड्रोकार्बन भी उसमें बर्न हो जाएगा, क्योंकि मशीन में तो कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है नहीं, हो सकता है इन फ्यूचर आ जाए, वो तो जस्ट जो बर्न हो रहा है बर्न के हिसाब से उसने डिटेक्ट की इंटेंसिटी और यहाँ पर डिस्प्ले कर दी, ठीक है। तो हाइड्रोकार्बन इम्प्योरिटीज इसमें नहीं होनी चाहिए। तो तीन हमारे पास गैस हो गए, एक नाइट्रोजन गैस एज ए कैरियर टू पुश द सैंपल इनसाइड द कॉलम, और दो हो गई हमारी, एक हाइड्रोजन फॉर बर्निंग एंड जीरो एयर टू प्रोवाइड द बर्निंग एनवायरनमेंट। ये बेसिकली है ऑक्सीजन, मतलब प्यूरिफाइड है, बेसिकली एयर का प्यूरिफाइड वर्जन है ये। अब ये जो दिख रहा है आपको, इसमें एक पे लिखा है मॉइस्चर ट्रैप और एक आपका लिख रहा है ऑक्सी ट्रैप। अब ऐसा हो सकता है कि जो गैस हमारे प्लांट होते हैं, गैस प्यूरिफायर प्लांट, उनके प्यूरिफिकेशन प्रोसेस में कुछ मॉइस्चर आ जाए गैस के अंदर, तो ये सिलिका बीड्स इसमें लगी हुई है, ताकि सिलिका बीड्स में क्या होता है कि कोई भी मॉइस्चर होगा तो वो ट्रैप हो जाएगा और हमारी बिल्कुल मॉइस्चर फ्री गैस आपकी मशीन में जाएगी। ये बेसिकली क्या है, प्रोटेक्शन है, ताकि इसकी लाइफ को हम और इन्हेंस कर सकें। और एक ऑक्सी ट्रैप, अब मैंने बताया कि फेम इज वेरी सेंसिटिव टू ऑक्सीजन, तो उसमें ऑक्सी ट्रैप भी लगाया हुआ है ना, तो उसमें क्या है मॉइस्चर को भी रोकेगा ऑक्सीजन को भी रोकेगा, और ये आपका प्रेशर इंडिकेटर कि कितना प्रेशर होना चाहिए तब हमारी मशीन सही चलेगी। अभी ये पिंक का ये एक्टिवेटेड नहीं है ना, अभी नहीं नहीं अभी ये इसके अंदर एक्टिवेटेड नहीं है, अभी वो डलेगा, इसमें सैंपल डलेगा, अभी वो सलीका कह रही वो चालू है, वो ब्लू होने चाहिए ना, वो पिंक हो गया तो मतलब वाटर एब्जॉर्ब हो गया सारा मॉइस्चर। हाँ वही है, अब इसका एग्जैक्ट क्या है ये मैंने डिटेल में नहीं पढ़ा है, बट इसके अंदर जो मेन फंक्शन इसका है एब्जॉर्प्शन, अब उसका डिटेल क्या है वो मैं एक बार चेक कर लूँगा कैसे वो होता है। तो कितना प्रेशर चाहिए होता है गैसेस का, देखो 60 पे हमने मेंटेन किया है, 60 से ऊपर होना चाहिए, हाँ 60 उससे ऊपर ही रखते हैं, हमने पैन से निशान भी लगा रखा है। ये जो सेटअप है जो यहां लग रहा है, इसे क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं और गैस प्यूरिफायर पैनल, गैस प्यूरिफायर। अगर आप वेबसाइट पे जाओगे, सिग्मा गैसेस है दिल्ली के अंदर, उसके वेबसाइट पे गैस प्यूरिफायर मिल जाएंगे। एक मॉइस्चर हो गया, एक ऑक्सी हो गया, और तीसरा प्रेशर, प्रेशर के लिए, प्रेशर के लिए। बाकी आप अपने हिसाब से भी लगवा सकते हो एज पर रिक्वायरमेंट, जो आपकी रिक्वायरमेंट है डिपेंडिंग अपॉन द एनालिसिस, तो वो उसके हिसाब से कुछ हाइड्रोकार्बन ट्रैप भी लगवाते हैं, मतलब बहुत तरीके के लगाते हैं, जितना सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट हो उतना फिल्टर हमें लगवाना पड़ता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि मैं इस इंस्ट्रूमेंट को रन कैसे करूं, तो ये इंस्ट्रूमेंट हो गया, इसमें देखो ये कंट्रोल पैनल है, एक तो तरीका ये है कि डायरेक्ट मैं यहीं से कंट्रोल कर लूं, बट उसमें क्या है रिजल्ट के एनालिसिस में दिक्कत होती है, हम कर नहीं पाते, तो इसके लिए हमने कंप्यूटर अटैच किया हुआ है। कंप्यूटर क्या करता है, रिजल्ट को इस पर डिस्प्ले करता है। तो अब हम सैंपल को लगाने जाएंगे, देखो इसमें 108 सैंपल हम रख सकते हैं, और जो इंडस्ट्री में जीसी के अंदर एक सैंपल को इसमें रन होने में 75 मिनट्स लगते हैं एक सैंपल को, और वो प्रोग्राम के ऊपर डिपेंड करता है, वो वेरी भी कर सकता है, अगर आपको सिर्फ एक ही कंपोनेंट देखना है तो 10 मिनट में भी हो जाता है, बट मुझे क्या है कि सारे फैटी एसिड 17 या 18 आते हैं ऑन एन एवरेज, उसके लिए 75 मिनट का प्रोग्राम इसमें सेट है। इंडस्ट्री में जीसी 3-3, 4-4 दिन लगातार चलता रहता है, प्रोवाइडेड दैट कि एनवायरनमेंट में कूलिंग प्रॉपर मेंटेन हो, तो चलता ही रहता है। 108 इसके अंदर सैंपल ट्रे हैं, लगातार लगा दो, इसमें कमांड दे दो, घूमते रहो, आपका सैंपल ऑटोमेटिक ही चलाता रहेगा और रिजल्ट ऑटोमेटिक आपका सेव होता रहेगा, बस आपको आना है उसको चेक कर लेना रिजल्ट को। अब मान लो मैंने 108 ट्रे में 10 अलग अलग सैंपल लगा दिए, तो नीडल तो मेरी एक ही है, तो उसके लिए वॉशिंग एंड वेस्ट वायल्स इसके अंदर दी हुई है। जब एक सैंपल हो जाएगा, दूसरा सैंपल करने से पहले वो वॉशिंग करेगा ताकि कॉन्टेमिनेशन ना हो जाए, तो वेस्ट और वॉश वायल में रखने के लिए जा रहा हूँ इंस्ट्रूमेंट के ऊपर। हाँ हाँ वॉश वायल के लिए अलग चैम्बर है, वो मशीन को पता है कि हाँ, और जब हमारे एक दो सैंपल हो गए आपको लग रहा है कि ये चेंज करना है, तो आप इन द मीन टाइम चेंज भी कर सकते हो, 75 मिनट का गैप है, ये शुरू में ही वॉशिंग करता है और आखिरी में दो बार करता है, अगर आपको लग रहा है कि नहीं कॉन्टेमिनेट हो गया तो आप इसको चेंज कर दो, है ना। तो मैं वेस्ट और वॉश वायल्स इसके अंदर लगाने के लिए जा रहा हूँ।
सॉल्वेंट मिथेनॉल डाला है इसमें, मिथेनॉल डाल सकते हैं, हेक्सेन डाल सकते हैं ओनली। हाँ, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट इसमें हेक्सेन और भी प्यूरिफाइड होता है, हेक्सेन क्या होता है कि और भी प्यूरिफाइड होता है, बट हेक्सेन में प्रॉब्लम ये नोटिस करी है हमने कि हेक्सेन में कंटिन्यूस एक वो मॉनिटरिंग करनी पड़ती है, क्योंकि हेक्सेन ऐसा हो सकता है कि आपका इवेपोरेट हो जाए। ये मैं पहले करता था हेक्सेन, वो दिक्कत ये आती थी कि वो इवेपोरेट हो जाता था, तो मैं मिथेनॉल यूज करने लग गया। मिथेनॉल क्या है, थोड़ा सा ड्यूरेबल है, वो उड़ता वो भी है, बट पेट्रोलियम तो और बहुत ज़्यादा, वो तो तुरंत पेट्रोलियम 10 मिनट में तुरंत ख़त्म हो। इवन हमारे सील्ड बॉटल्स हैं पेट्रोलियम इथर के, उनमें उड़ गया है वो, मैं आज निकाल रहा था, 3 उड़ चुके हैं हमारे सील्ड में, इतना ज़्यादा वोलेटाइल है वो। अगर आप यहाँ खोल दो ना तुरंत पूरे रूम में वो, इतना वोलेटाइल है वो सारी वेस्ट वॉल। हाँ, उसके बाद ये हमारा सैंपल प्रिपेयर्ड है, सैंपल फिल्टर्ड एंड प्रिपेयर्ड। तो ये मैं एक नंबर पे इसके अंदर रख रहा हूँ। सर वो जो आपने वेस्ट वायल वाला रखा है वो किधर रखा है? वो यहाँ पे ट्रे है इधर, आपको पता है कि वेस्ट वायल। हाँ, इसमें चैम्बर बना हुआ है, वेस्ट और वॉश का बना हुआ है। हाँ, ये सैंपल है। तो मैं अब एक नंबर पे इसमें लेबलिंग बनी हुई है, ठीक है, एक नंबर पे मैंने रख दिए। अब हमने वेस्ट और वॉश वायल्स रख दिए और मैंने अब सैंपल भी रख दिया। अब मैं क्या करूँगा, इसका इग्निशन ऑन करूँगा। अब ये देखो, इसके कंपोनेंट, इंजेक्टर को हम 260 पे रखते हैं, ठीक है, डिटेक्टर को भी 260 पे रखते हैं, और ओवन के अंदर रैंपिंग होती है। अब बेसिकली मान लो 10 कंपोनेंट हैं, तो 10 के 10 ये मशीन के कोई जादू नहीं है इसमें कि कैसे वो सेपरेट कर दे रहा है इसको। ये बेसिकली तभी सेपरेट करता है जब अलग अलग कंपोनेंट का बॉइलिंग पॉइंट अलग अलग हो। एक का मान लो 60 है, एक का मान लो 70 है, एक का 75 है, एक का 72 है, एक का 80 है। तो कॉलम के अंदर क्या होती है, रैंपिंग। रैंपिंग का मतलब होता है इन अ इंटरवल हम फिक्स कर देते हैं कि 2 डिग्री के हिसाब से वो टाइम के हिसाब से टेम्परेचर रेज करते जाता है। तो 260 पे क्या है, सारे कंपोनेंट जो लिक्विड फेस में है वो किस में हो जाएंगे, वेपर फेस में, वो अंदर आ जाएंगे। लेकिन कॉलम के अंदर क्या है, आपकी रैंपिंग है। रैंपिंग से क्या है, धीरे धीरे उसका टेम्परेचर रेज होगा। मैंने 50 डिग्री से लगा रखा है, 50 से रेज होकर 220 तक जाता है कॉलम का। अब इंजेक्शन हुआ, इंजेक्शन 260 है, सारे कंपोनेंट उसमें वेपोराइज हो जाएंगे और कॉलम में चले जाएंगे, लेकिन कॉलम में क्या हो जाएंगे, वो स्टक हो जाएंगे क्योंकि वहाँ टेम्परेचर लो हो गया 50। अब वो क्या करेगा कि कॉलम का टेम्परेचर धीरे धीरे रैंपिंग में रेज होगा वो। अब जैसे ही 50 होगा, किसी कंपोनेंट का नहीं है, कोई कंपोनेंट नहीं आएगा, 60 होगा तो 60 वाले चलना शुरू हो जाएंगे, बाकी रुके रहेंगे, 65 होगा तो 65 वाले चलना शुरू हो जाएंगे, तो एक आगे निकल जाएगा, एक पीछे निकल जाएगा, ऐसी 70 हो गया, 80 हो गया, तो धीरे धीरे वो चलते रहेंगे उसमें, और 60 मीटर लेंथ क्रॉस करके वो यहाँ पहुँच जाएंगे डिटेक्टर पे। जो सबसे पहले निकलेगा आपका, इसका मतलब उसका रिटेंशन टाइम सबसे कम है, RT वैल्यू सबसे कम है, और जो सबसे लास्ट में निकलेगा, DHA जो होता है ना, EPA DHA ओमेगा 3, DHA हमारा सबसे लास्ट में निकलता है, क्योंकि C22 कार्बन है और 6 डबल बॉन्ड है उसमें, तो जितने ज़्यादा डबल बॉन्ड आएंगे, जितनी ज़्यादा कार्बन लेंथ होगी, उतना ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता जाएगा। कार्बन लेंथ एंड डीसेचुरेशन दोनों फैक्टर हैं बॉइलिंग पॉइंट बढ़ाने के। तो इसमें डिटेक्शन कैसे हो रहा है, ड्यू टू द वेरिएशन इन द बॉइलिंग पॉइंट। अब ऐसा इंसिडेंस हुआ है बहुत बार कि मेरे दो कंपोनेंट हैं, दोनों का सेम है, भाई इसका भी 70 है, इसका भी 70, अब मैं क्या करूँ। उसके लिए सॉल्यूशन ये है कि कॉलम की लेंथ बढ़ाओ। अभी 60 का लगा हुआ है, मैं 70 पे उसको बार बार कर रहा हूँ, तब भी नहीं हो रहा है, वो एक साथ आ जा रहे हैं, या तो GCMS पे करो, वहाँ भी नहीं आ रहा है, तो 60 की जगह कॉलम 120 मीटर का लगा दो। अब दो एथलीट हैं सेम एफिशिएंसी के, अगर उनको ज़्यादा लंबा दौड़ाओगे तो थोड़ा सा वेरिएशन आ जाएगा। तो ये ऐसा होता है, मतलब उसको ज़्यादा लंबा रन करो तो थोड़ा सा आ जाता है, वहाँ से वो डिटेक्ट हो जाते हैं। और ये दिक्कत स्पेशली आती है ट्रांस फैट में, सिस और ट्रांस जो होता है वो जल्दी डिटेक्ट नहीं होते, वो एक साथ आ जाते हैं। सिस और ट्रांस में सिर्फ हाइड्रोजन का ही डिफरेंस है, बहुत माइनर डिफरेंस है। तो सिस और ट्रांस के लिए अगर हम करना होता है ट्रांस फैट के लिए, तो उसका उपाय यह है कि लॉन्ग लेंथ वाला कॉलम, 100 मीटर वाला, 150 मीटर वाला लो, तब जाके वो सेपरेट हो पाएंगे अलग अलग। तो अब हमने सैंपल भी डाल दिया है और ये लगा दिया है। अब इसके अंदर देखो जो सॉफ्टवेयर है वो TC नेविगेटर सॉफ्टवेयर, ठीक है, TC नेविगेटर सॉफ्टवेयर। अब इसमें ये सीक्वेंस है, सीक्वेंस पे गए। अब इसके अंदर मैं ऑलरेडी मैंने सीक्वेंस इसमें बना रखी है, तो मैं उसी सीक्वेंस की जो वो है वो इसके अंदर सेलेक्ट कर लूँगा। मैं सैंपल इसमें लगा देता हूँ, दो
ये देखो ये आ चुका है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी इसमें कमांड ऐसी बना रखी है कि दो सैंपल रन करने और दो सैंपल दो बार रन करने, और कुछ लोग जो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड और पेटेंटेड काम करते हैं वो तीन बार या पांच बार भी करते हैं, दस बार भी करते हैं, वो रिपीटेशन चेक करके ये करते हैं कि मेरा रिजल्ट एक्यूरेट आ रहा कि नहीं आ रहा। मैं एक को दो बार चला रहा हूँ, अगर यही मुझे बहुत ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड काम करना है तो मैं इसको पाँच बार भी चला सकता हूँ। मीन ये जो रीडिंग आएगी दो बार चल के एक मीन आएगा। बायोलॉजिकल चाहिए, जैसे मान लो दो हैं लेकिन एक रेप्लीकेट को भी हम दो बार चला रहे हैं, टेक्निकल वाला, एक को ही मैं दो बार चला रहा हूँ उसका मीन ले रहा हूँ, क्योंकि गैस क्रोमेटोग्राफ में वेरिएशन है, उसीलिए हम वहाँ, हाँ, क्योंकि वो जो इंजेक्टर होता है ना, जैसे लिक्विड फेस है और लिक्विड फेस से जैसे ही वो 260 पे वेपोराइज होता है, उसके बाद जब वो कॉलम में घुसता है तो जो जितना वो उसके अंदर जाता है ना वहाँ वेरिएशन आ जाता है, तो उसको हम कैच उससे करते हैं इंटरनल स्टैंडर्ड से। अब मैं इसके अंदर यहाँ पे नाम एडिट कर दूंगा, ठीक है, एक डाल दिया, सेलेक्ट ब्राउज, ये दो डाल दिया, सेलेक्ट ब्राउज, तीन डाल दिया ब्राउज, चार, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या कर लिया, इनके नाम डाल दिए अलग अलग, 1 2 3 4। अब एक्शन सेटअप और इस सीक्वेंस का नाम डाल देंगे, अब ये हमारी कमांड इसमें लग चुकी है। अब जैसे ही इसमें यहाँ पे आ जाएगा इक्विलिब्रेटिंग, जैसे इक्विलिब्रेटिंग आएगा तो इसके अंदर ये मतलब सैंपल इंजेक्ट करने को तैयार हो जाएगा। ये अब यहाँ दिखा रहा है सेटिंग अप, पहले दिखा रहा था नॉट कनेक्टेड, अब सेटिंग अप हो रहा है। ये सेटिंग अप में ये इंटरनल मशीन को कंट्रोल करके उसके हिसाब से कमांड एग्जीक्यूट करेगा। अब थोड़ी देर में हमारा सैंपल इसमें इंजेक्ट होने वाला है। ये हम इसलिए करते हैं क्योंकि सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट में ऐसा देखा गया है, वो बोलते हैं ऐसे हैं कि इसको जब बंद करो तो डिसकनेक्ट कर दो, तो उसमें क्या कई बार ना कनेक्शन इशू आता है, तो इसलिए हम इसको कनेक्ट करके ही रखते हैं, डिसकनेक्ट नहीं करते। कई बार डिसकनेक्ट करते हैं जब कोई एरर आता है ना, डिसकनेक्ट करके फिर कनेक्ट करते हैं। आप इसको शाम में ऑफ भी करते हो? सो ये चैम्बर क्लोज्ड है? ये क्लोज्ड है, क्लोज्ड है। हाँ, वो ऐसे ओपन दिखेंगे। हाँ, बस इंजेक्ट हो जाए उसके बाद चले जाना, टाइम का इशू आ रहा है, एक बार इंजेक्ट हो जाए उसके बाद चल दोगे, ठीक है। ऑफ करते हैं क्योंकि ऑफ इसलिए करते हैं कि केयर होनी चाहिए, एटलीस्ट एक बंदा होना चाहिए। इसमें क्या है ना कि ये फ्लेमेबल गैसेस हैं तो रिस्क रहता है रात में, अगर कोई केयर करने के लिए है। ये देखो अब ये वॉशिंग करके ना इंजेक्ट कर देगा, रोटेट हो रहा है। हाँ, डिस्कनेक्ट नहीं, इसमें डिस्कनेक्ट का देखो दो तरीके के डिस्कनेक्शन है, एक तो होता है कि ऑफ कर दो, एक होता हाँ वो साइन रहती है, तो ऐसे ही हम कट कर देते हैं। डिस्कनेक्ट में ऑप्शन आता है सॉफ्टवेयर में जाके डिस्कनेक्ट, तो तब हम करते हैं डिस्कनेक्ट। पंप का हम इसमें ये जो 100 PSI के ऊपर मेंटेन करते हैं, इसको 100 वाला 100 PSI पे मेंटेन करते हैं। सर एक हम कॉलम में पता नहीं लिक्विड्स वाले में है कि रेजिड्यू में होता है वो स्ट्रेचिंग या राइस के वो यूज़ करते हैं, दूसरा वाला ग्रुप भी है। हाँ, तो लंच के लिए लेट हो जाएगा। अच्छा अच्छा, कोई नहीं, बस इंजेक्ट हो रहा है, बस एक बस दो मिनट लगेगी, दो मिनट के बाद नीचे भेज रहा हूँ। अरे वो एक ही, अच्छा अच्छा, ये भी दिक्कत आ गई ग्रुप वाले। क्या सर रेजिड्यू वाला? जो अभी हम लिपिड को वो कर रहे हैं ना आइसोलेट, वो हम कर रहे हैं ग्रेविमेट्रिक, जो कि मतलब कोई भी लोकल आदमी कर सकता है। एक होता है इंडस्ट्रियल, उसमें सॉक्सलेट लगता है, बाकी लेबोरेटरी के छोटे स्केल वाले भी सॉक्सलेट आ रहे हैं, हमारे पास भी है सॉक्सलेट, लेकिन हाँ इसमें पीक्स आएगी, वही मैं दिखाना चाह रहा हूँ। एक बार ये रन कर दे तो मैं एक बार दिखा दूंगा आपको,
इसमें क्या होता है ना, मैं दिखा देता हूँ, कोई प्रीवियस रिजल्ट पढ़ा होगा ना, ये देखो ये इस तरीके से ना आपकी पीक आएगी, जब फाइनल रन हो जाएगा ना तो इंडिविजुअल पीक्स आ जाएगी ऐसे। ये देखो ये पीक्स आ जाएगी, तो इंडिविजुअल पीक्स का नाम वो हम असाइन कर देते हैं स्टैंडर्ड के हिसाब से। हाँ, नहीं उसमें बीच बीच में करना पड़ता है, जैसे अभी आपको सारे दिख रहे होंगे, अब जैसे ही मैं कुछ वो करूँगा सारे गायब हो जाएंगे। अब मैं स्टैंडर्ड से इसको कंपेयर करूँगा तो सबके नाम आ जाएंगे, जो रिजल्ट हमारा ऐसे आता है वो मैं इसके साथ स्टैंडर्ड को डाल के कंपेयर डालता हूँ, जैसे वो रिजल्ट पब्लिश हो जाता है कि ये पीक कौन सी है, ये स्टैंडर्ड से पता लगेगा। जैसे मैंने मान लो कोई कंपोनेंट चलाया पामिटिक एसिड, मान लो ये वाला पामिटिक एसिड है क्योंकि मैं डेली कर रहा हूँ, मुझे पता है पामिटिक है, स्टैंडर्ड में जब पामिटिक चलाऊंगा तो पामिटिक यही आएगा, इससे कंपेयर करके हम वो कर देंगे। और ये आपका है लिनोलेइक एसिड, यहीं पे आता है लिनोलेइक एसिड, फिक्स है, फिक्स टाइमिंग रहती है, यहीं आएगा। उसके बगल में ये इंटरनल स्टैंडर्ड, ये वाला जो हमारा चल रहा है ना, ये C17O, यहाँ ये ओलेइक एसिड C18N9, स्टीयरिक के बाद ओलेइक होता है ना, ये वाला ओलेइक, तो फिक्स पैटर्न है। वो करते हैं एनालिसिस में आता है ना, हाँ ये जो जैसे आ रखा है ना, ये एनालिसिस में आएगा। स्टैंडर्ड हम देखो कई बार डेली भी चलाना पड़ता है, नहीं तो वीकली तो हम चलाते ही हैं, वीकली चला के उसको नए उससे कैलिब्रेट कर देते हैं। अब वो इंटरनल कंट्रोल वाला, इंटरनल तो हम हर सैंपल में डालते हैं, नहीं डालते हैं वो, एक बार हमें यहां बता दो ना कैसे करते हैं इंटरनल और उसका अगर कोई रिजल्ट पहले का हो तो। जैसे ये है ठीक है, ये वाला ये इंटरनल का है फिक्स, तो हम क्या करते हैं इसका एरिया हम मेजर कर लेते हैं। जब इसमें क्या होता है ना कि जब सैंपल चल रहा होता है ना तो एनालिसिस की परमिशन नहीं देता है, इसलिए जब मैं करूँगा तो एरर बताएगा। जब हमारा एनालिसिस वो हो जाता है ना ओवर, उसके बाद ही वो हम उसको वो कर सकते हैं। हाँ थोड़ी देर बाद जब ये हो जाएगा ना तब आके देख लेना, इसको मैं एनालिसिस कैसे करता हूँ बता दूंगा। तो इसका जो एरिया होता है ना, इस एरिया को हम मेजर करते हैं। हाँ मैं ही करता हूँ इधर, तीन 17 पे सॉल्वेंट की आ जाएगी, 2 26 होगा, उसके बाद चल देंगे, एक पीक आएगी, मतलब सबसे पहले हमारा सॉल्वेंट बाहर निकलेगा, सी हेक्सेन में डिजॉल्व है ना C6, उसके बाद ही हमारे C12 मिनिमम है हमारा, उससे नीचे वाले आते नहीं जल्दी फूड सैंपल्स में। मिल्क में करोगे तो C6 से ही आना शुरू हो जाएंगे, ब्यूटायरिक एसिड से ही हेक्सेनोइक एसिड वहाँ पे आएंगे, C8। हाँ अगर आपके जैसे कुछ लोग 30 मीटर में कर लेते हैं, कुछ लोग 30 मीटर में हो जाता है, हम 60 में करते हैं क्योंकि हमारे 30 में ओवरलैपिंग होती है। ये चल रहा है ना, अभी एक पीक आ जाएगी सॉल्वेंट की, बस चले जाना, फिर ग्रुप सेकंड को मैं बता दूंगा। इधर कर दो, अब क्या है आपका जो सॉल्वेंट था वो भी एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, तो उसका भी वेपराइजेशन होगा, और झट से एकदम सबसे पहले सबसे लंबी पीक आती है आपकी सॉल्वेंट की, क्योंकि सॉल्वेंट मेरा मैक्सिमम अमाउंट में है ना, 3 17 पे फिक्स है कि आएगा। रुको मैंने इसमें क्या किया ना कि इसमें इग्निशन नहीं किया, इसलिए इसमें जो है इग्नाइट ऑन नहीं किया, मैंने कहा था लेकिन इग्निशन ऑन करना भूल गया मैं। देखो सॉल्वेंट आपका आ गया है ना, सॉल्वेंट आ गया, आप सारे कंपोनेंट आएंगे ऐसे ही, तो ये है एक एक करके सारे कंपोनेंट सेपरेट होते जाएंगे। 370 में सारे हो जाएंगे। हाँ 75 मिनट सॉल्वेंट की आ गई ना, 75 मिनट्स लगेंगे ना, 75 मिनट में सारे सेपरेट हो जाएंगे, फिर हम बाद में आके देख लेंगे। हाँ उसका रिजल्ट जो भी आएगा ना वो आप देख लेंगे घंटे वन आवर के बाद। थैंक यू सर, थैंक यू।